Good morning, class 3rd. Class, this is English literature. And today we'll start chapter 18th, The Land of Counterpane. So class, this chapter 18 name is The Land of Counterpane. It's a poem. What is this? It's a poem. Okay? Written by Robert Louis Stevenson. In this chapter, in this poem, you will learn that there is a boy who was ill. Okay? And he imagined something, okay? And what he imagined, you have to see this poem. In this chapter, we will see how imagination can change something ordinary into something enjoyable, okay? Your imagination can do many things, okay? It can also change something ordinary, something simple thing into enjoyable, okay? Suppose that you are ill or sick or in any problem. So with the help of your imagination, you can change that problem in something happyful, okay, something enjoyable. Clear? कभी कभी क्या होता है, मान लो हम लोग किसी प्रॉब्लम में हैं, लेकिन हमारी जो इमेजिनेशन है उसकी हेल्प से हम लोग किसी प्रॉब्लम को या हमारे सिकनेस को उसको क्या कर सकते हैं, अच्छे में चेंज कर सकते हैं. ठीक ना, कि कुछ ना होते हुए भी हमारे पास बहुत कुछ होता है. नेक्स्ट थिंग इज स्टडी मॉडल वर्ब्स एंड स्पेल वर्ड्स विथ CH और SH. इन दिस चैप्टर यू विल ऑल्सो लर्न अबाउट मॉडल वर्ब्स. वॉट आर मॉडल वर्ब्स? लाइक हेल्पिंग वर्ब्स, ओके, लाइक कैन, कुड, मस्ट, मे, शैल, शुड. सो दीज आर कॉल्ड मॉडल वर्ब्स. एंड ऑल्सो लर्न सम वर्ड्स which is used with CH or SH. Okay? So this is the short description of the poem. What did you do the last time you fell ill and could not go to school? Here the writer is asking a question that what did you do at the last time when you fell ill and could not go to school or anywhere? Okay? यहाँ पे राइटर आपसे क्या पूछ रहे हैं कि जब लास्ट टाइम आप बीमार पड़ गए थे और कहीं भी नहीं जा सकते, ना स्कूल जा सकते थे ना कहीं. होता है ना, जहाँ लोग बीमार पड़ते हैं तो क्या घूमते फिरते रहते हैं? नहीं ना, मम्मा क्या कहती है, रेस्ट करो ना, मेडिसिन देती है और रेस्ट करने को बोलती है ना मम्मा. तो क्या आपने क्या किया जब आप ऐसे बीमार पड़े थे लास्ट टाइम, तो आपने क्या किया? रीड दिस पोयम अबाउट अ सिक बॉय हु स्पेंड्स हिज डे एट होम प्लेइंग विद हिज टॉयज. इन दिस पोयम देयर इज अ बॉय who was fell sick, okay, and he had to spend his day at home. So he decided, he imagined to play with his toys. Okay, what he imagined, just see this poem. From here the poem is started. When I was sick and lay abed, I had two pillows at my head, and all my toys beside me lay to keep me happy all the day. So class, in this stanza, there was a boy who once fell sick or ill, and that's why he laid on his bed and had two pillows at his head side and also having all toys on the beside him to make and feel happy all day in his illness. Okay, because he can't go anywhere, he was alone in his room on his bed, so he decided or imagined something with his toys. Okay? इस poem में क्या है, एक छोटा बच्चा है जो क्या है, बीमार पड़ जाता है. ठीक, तो अपनी जब उसकी तबीयत खराब रहती है तो अपने बेड पे बैठा हुआ है, लेटा हुआ है. ठीक, उसके हेड के साइड में देख रहे हो ना, हेड के साइड में टू पिलोज रखे हैं और जो उसके टॉयज हैं वो उसके बेड के ही साइड में रखे हुए हैं उसके अगल बगल, जिसके वजह से वो खुश रहे. ठीक ना. Next, and sometimes for an hour or so I watched my leaden soldiers go with different uniforms and drills among the bedclothes through the hills. So when the boy was ill and laying alone on his bed, he was imagining something. He imagined it for an hour, okay, that there were some soldiers who were made of lead, were marching and wore different uniforms or clothes, okay, and practicing for their preparation or for their fight.
They were practicing or marching over the bed sheet, which looked like the hills. Okay, you can see in this picture, his bed sheet looked like a hill. Sometimes look like a hill and sometimes look like a valley. कहीं पे ऊपर है, कहीं पे नीचे है. So over at this time, his bed cover looked like a hill or mountain. Over these soldiers were marching. Clear? यहाँ पे क्या होता है, ये जो बच्चा है ना, ये एक घंटे के लिए है ना, एंड सम टाइम फॉर एन आवर, एक घंटे के आसपास कुछ इमेजिन करता है, ठीक ना, कुछ सोचता है, कुछ देखता है. क्या देखता है कि जो उसके सोल्जर्स हैं, ठीक ना, इसकी बेडशीट के ऊपर कुछ सोल्जर्स हैं जो किसके बने हुए हैं, लीड के बने हुए हैं. लीड मतलब जो हमारी पेंसिल की लीड होती है ना, जिससे हम लोग राइट करते हैं, जो पेंसिल की जो नोक होती है वो किसकी बनी होती है, लीड की बनी होती है. तो जो उसके सोल्जर्स हैं किसके बने हुए हैं, लीड के बने हुए हैं, जो कि अलग अलग तरह का यूनिफॉर्म पहने हैं और जो क्या कर रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, एक्सरसाइज कर रहे हैं, मार्च कर रहे हैं. कहाँ पे, इसकी बेड के ऊपर ही, ठीक ना. नेक्स्ट, एंड समटाइम्स सेंट माय शिप्स इन फ्लीट्स ऑल अप एंड डाउन अमंग द सीट्स और बॉट माय ट्रीज एंड हाउसेस आउट एंड प्लांटेड सिटीज ऑल अबाउट. So the boy, he saw that his ships came in fleets. Fleet means group, okay? Plural of ship, okay? So then he saw that his ships came in fleets, in groups, okay? Which were moving up and down over the bedsheet. Clear? There were also different type of trees, houses around this city, which is located over his bed sheet. तो उसके बाद जो बॉय है वो क्या देखता है कि जो उसके ship हैं, ठीक ना, वो group में, मतलब कई सारे ship वहाँ पे आ रहे हैं, जो कभी ऊपर जा रहे हैं, कभी नीचे जा रहे हैं. और जो उसका जो अपने bed sheet पे एक city बसाया है ना, एक शहर land बनाया है ना, तो उस land पे क्या है, ship भी हैं, soldiers भी हैं, बहुत सारे ट्रीज भी हैं, हाउसेस भी हैं. तो उस सिटी में सारी चीज़ें वहाँ पे प्रेजेंट हैं. क्लियर? नेक्स्ट थिंग इज, आई वॉज द जायंट. जायंट मीन्स वेरी बिग. ओके, आई वॉज अ जायंट ग्रेट एंड स्टिल दैट शिप दैट सिट्स अपॉन द पिलो हिल एंड सीज बिफोर हिम डेल एंड प्लेन द प्लेजेंट लैंड ऑफ काउंटर पेन. So here in this stanza, the boy who was sitting over his pillow, who looked too big in comparison to the other things of this land. Okay? The boy could see everything which was before or under to him. He saw a valley and felt very happy to see all these lovely and beautiful and land which was over his bed sheet. Okay? अब यहाँ पे जो बॉय है वो बड़ा है, ठीक, मतलब हम लोग से बड़ा नहीं है, जो उसके जो सिटी है, जो उसके लैंड में, तो उस लैंड पे जो बाकी चीज़ें हैं तो वो देखने में छोटी छोटी हैं. तो उन लोग के कंपैरिजन में जो बॉय है वो देखने में बड़ा लग रहा है, नहीं लग रहा है, जैसे हम लोग हैं, हम लोग के आगे जो चींटी है छोटी छोटी लगती है ना, तो उस तरीके से जो बॉय है इसके कंपैरिजन में जो बाकी चीज़ें, चाहे वो सोल्जर्स हुए, चाहे वो शिप हुए, या ट्री हाउसेज, जो बाकी चीज़ें वो काफ़ी छोटी लग रही हैं, ठीक ना. और ये जो बॉय है कहाँ है, ये अपने पिलो के ऊपर बैठा हुआ है, जैसे राजा महाराजा बैठते हैं ना, तो ये यहाँ पे ऐसा इमेजिन कर रहा है, ठीक. और बाकी चीज़ें उसके आगे काफ़ी छोटी छोटी, लेकिन छोटी लगने के बावजूद भी सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा प्यारी और सुंदर लग रही हैं. जो इसका लैंड है, जो इसका सिटी है, काउंटर पेन, ओके, वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है. ओके, सो क्लास हियर द पोएम इज टोटली कंप्लीटेड. होप यू ऑल अंडरस्टूड वेरी वेल एंड ऑल्सो एंजॉय इट. यस और नो? यस ना? लेट हाउ योर इमेजिनेशन कैन change your saddest moment in a wonderful moment. Yes or no?
किस तरीके से आपकी जो इमेजिनेशन है उसकी हेल्प से आप कोई भी जो प्रॉब्लम है या कोई भी सैड चीज़ है तो उसको आप अच्छे में चेंज कर सकते हो। सो क्लास हियर, पोएम इज़ कंप्लीटेड एंड इट्स इनफ फॉर द डे। थैंक यू।